एक छोटा पप्पी केदारनाथ घूमने निकला। रास्ते में उसे दो बड़े कुत्ते मिले जो घमंड में अपने आप पर इतराते हुए उसे देखकर मजाक उड़ाने लगे। पप्पी ने उनकी बातों को नजरअंदाज किया और शांत मन से आगे बढ़ता रहा। ठंडी हवा, पहाड़ों की खूबसूरती और भक्ति की खुशबू के बीच पप्पी आखिरकार केदारनाथ पहुंचा। मंदिर के दर्शन करते ही उसके दिल में गहरी शांति और खुशी भर गई। उस पल उसे लगा, धैर्य हमेशा जीतता है।